कलमा पढ़ ले भाई। अभी मैं 6 गियर पे हूँ। क्रेजी भाई। क्विक शिफ्टर की साउंड चेक करो। हेलो सब गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। कैसे आप सभी लोग? होप करते हैं आप सब लोग एकदम मस्त होंगे, एकदम बढ़िया होंगे, एकदम मज़े में होंगे। सो आज की दिन की शुरुआत हो रही है। अभी बज रहे हैं शाम के 5 और अभी फ़िलहाल देख पा रहे होगे अपने पास कौन सी दो बाइक्स लगी हुई हैं। तो आज की वीडियो स्पेशल होने वाली, क्योंकि हमने ना रिसेंटली अपनी बाइक लगाया था फुल सिस्टम टाइटेनियम एग्जॉस्ट। ये मैंने फुल डिटेल में वीडियो नहीं बनाई थी और मैंने ना आपको अच्छे से साउंड दिखाया नहीं था, मतलब दिखाया था लेकिन ऐसे मोटोलॉग करके नहीं दिखाया था। लेकिन आज बिल्कुल प्रॉपरली इसका हम प्योर साउंड निकालने वाले, वो भी अपने हाईवे पे। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्ट्रेट टू द वीडियो। सो यहाँ पे देख पा रहे होगे अभी हम निकल चुके हैं एंड बहुत दूर था यार घर से, अराउंड 10-15 किलोमीटर ये वाली जगह है। तो मैंने सोचा यार हर बार सिदरा कितना दिखाऊंगा सिदरा यार, क्योंकि एक तो सिदरा में काम हो रखा है, जगह अच्छी है नो डाउट, लेकिन काम हो रहा है ना, उसके चक्कर में बाइक राइड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे भी अभी तक इतना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन था ना, तो हम पुरानी वाली रोड से आए हैं। देख पा रहे होगे कितनी ज़्यादा सुंदर जगह है। तो ये वाली क्रॉस करने के बाद मैंने सोचा कि अब वीडियो शूट करते हैं। और आगे देख पा रहे होगे बिल्कुल प्योर हाईवे है और आज हम निकालने वाले R5 V4 की प्योर साउंड ऑफ फुल सिस्टम टाइटेनियम एग्जॉस्ट की। तो ये देख पा रहे होगे अपना हाईवे आ चुका हुआ है। तो बस थोड़े से प्रिकॉशंस लेके जाना पड़ेगा, हाईवे पे गाड़ियाँ बहुत तेज़ होती हैं। बाकी आपको इस वाले व्लॉग में काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो बस सीट पकड़ो और देखते रहो और एंजॉय करो। तो अभी देखना, अभी हम पहले रुक जाते हैं अच्छे से और साउंड से देख पा रहे होगे। तो अब निकलते हैं और आपको साउंड चेक करा। क्विक शिफ्टर की साउंड चेक करो। क्या बात है भाई, क्या बात है। मतलब अपग्रेड के बाद ना यार मेरे को लगता है कि थोड़ी बहुत पावर भी इंक्रीज हो गई हुई है, तो काफ़ी प्यारी साउंड निकल कर आती है उसके बाद यार। एक बार इसमें BMC का एयर फिल्टर डल गया ना यार, तो फिर नो डाउट यार बहुत प्यारी साउंड करने वाली है और परफॉर्मेंस भी अपग्रेड होने वाली है। तो अभी मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि आप फोकस नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये ना माइक ही ऐसा है, बात करोगे तो जो बैकग्राउंड की साउंड होती है वो कम हो जाती है। तो आप बस साउंड पे फोकस करो। ऑटो फ्लिपर नहीं है लेकिन मैं ट्राई कर रहा था। एक हाथ से कर सकता हूँ, एक हाथ से कर सकता हूँ, देखना। हा देखो क्विक शिफ्टर तो इस बाइक में है नो डाउट, बहुत अच्छा काम करता है। बस एक सर्टेन RPM पे इसको यूज़ करना है, तब जाके अच्छे से मतलब मज़ा ले सकते हो इस चीज़ का। बाकी यार जो कम RPM पे उस पर आप इसको यूज़ नहीं कर सकते ना, बिल्कुल मज़ा ख़राब हो जाता है और झटका मारती है बाइक। मतलब इस बाइक में आप यूज़ कर ही नहीं सकते, ऐसा फीचर दिया है कंपनी ने। आई डोंट नो वाई ये दिया हुआ है, लेकिन दिया तो है, तो क्या कर सकते हैं। बाकी मैंने आपको पहले भी बताया था, इसकी आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको क्विक शिफ्टर और ऑटो फ्लिपर की ज़रूरत ऐसे है नहीं, आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हो। देखो जैसे अभी मैं 6 गियर पे हूँ। क्रेजी भाई, क्रेजी सीन भाई। एग्जॉस्ट लगाने के बाद फन टू राइड तो बाइक हो जाती है। बेशक यार थोड़ा खतरा रहता है पुलिस वगैरह का, बट यार जो बाइक चलाने में मज़ा आता है ना यार, वो नेक्स्ट लेवल होता है। मतलब बहुत मज़ा आता है यार, क्या ही भागती है बाइक।
फ्री फ्लो हो जाता है ना, तो उसके कारण मेरे को लगता है कि यार 1 से 2% परफॉर्मेंस में अपग्रेड आता होगा। देखो मैं मतलब कंफर्म नहीं बता सकता, बट एज़ पर माई एक्सपीरियंस मेरे को लगता है कि थोड़ी बहुत पावर इंक्रीज़ होती होगी। मैं थोड़ा बहुत सर्च करके ना आपको डिटेल में वीडियो बनाकर दे दूँगा। सो अभी फोकस करते हैं। मगर यार लोकेशन बहुत अच्छी है यार, एकदम भीड़ भाड़ से दूर, अपना जो भी ये सिटी वगैरह है शोर इससे दूर, बहुत अच्छी जगह है यार। राइडर्स के लिए तो भाई हेवन है। एकदम खुली रोड, थोड़ी बहुत कंस्ट्रक्शन यहाँ पे भी है, उतनी ज़्यादा क्लीन नहीं है, बट ठीक है। अभी यहाँ पे कर्व आ गया हुआ है। एक चीज़ ट्राई करें, देखते हैं होता है तो। मैंने तो कहीं रील वगैरह में देखा था, ट्यूनिंग के बिना तो दिस इज़ नॉट पॉसिबल, बट लेट्स ट्राई। नहीं होता भाई, ऐसे हो जाता तो बंदे 30-40 हज़ार ट्यूनिंग पे नहीं खर्चते। मैं कितना भी ट्राई कर लूँ यार, ये बाइक 138 139 के बाद बहुत टाइम लेती है। मतलब 138 तक तो एकदम क्विकली जाती है, बट उसके बाद ना बहुत पुल लगता है बाइक को जाने में। सो मेरे को जितना पता है ना यार, जो VVA स्काई वो बहुत ज़्यादा लेट एक्टिव होता है, और उसके बाद ना यार उतना रूट है नहीं हमारे पास कि हम इसका टॉप एंड चेक कर सकते हैं। डेफिनेटली ये 150 होने के बावजूद ये बाइक जाती है पूरा 150। अभी तक हमने जितना ट्राई किया 138 139 बिल्कुल ईजीली चले गए थे।
होप कि आपको वीडियो पसंद आई, अगर पसंद आई लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड बाय बाय गाइस।